चलिए आज बनाते हैं हम सूजी से बनने वाला इंस्टेंट स्नैक। तो देखिए मैंने एक ही कटोरी को सेट कर लिया है। इस कटोरी से ही मैं यहाँ पर एक कटोरी पानी ले रही हूँ। एक ही कटोरी मैंने सूजी ले ली है, थोड़ा सा नमक डाला है पानी में और देखिए सूजी को मैंने डाल दिया, अच्छे से इसको पका लिया है। फिर देखिए प्लेट में मैंने सूजी को ठंडा होने के लिए रख दिया। यहाँ मैंने कुछ वेजिटेबल लिए जैसे कि गाजर, प्याज और शिमला मिर्च, और यहाँ मैंने बॉइल्ड पोटैटो लिए हैं 2, ग्रेट करके डाल दिया आलू को। थोड़ा सा मैंने यहाँ डाला नमक, थोड़ा सा डाला मैंने रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा डाला मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर, पाव भाजी मसाला, चाट मसाला। आप यहाँ पर एक्स्ट्रा वेजिटेबल और एक्स्ट्रा मसाले आपके जो भी फेवरेट हैं आप डाल सकते हैं। देखिए सूजी ठंडी हो गई है, इस तरीके से हम टिक्की बनाएंगे और स्टफिंग भरकर इस शेप में इसको तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो जैसे भी आपका मन करे टिक्कियों को तैयार कर सकते हैं। तो बस इसको हम कर लेंगे हल्के से ऑयल में शैलो फ्राई। तो ये लीजिए हमारा सूजी का फटाफट से बनने वाला इंस्टेंट स्नैक बनकर हो गया तैयार। आपको अगर रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो बनाओ खाओ खुश रहो, टाटा बाय बाय।